हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो कैसे हो आप सब? मैं तो बहुत अच्छा हूँ। आशा करता हूँ आप सब भी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में आप थंबनेल देख के तो समझ गए होंगे क्या होने वाला है गाइस। तो आज की वीडियो में होने वाला है कि जो मेरा लैपटॉप था वो बहुत ज़्यादा स्लो वर्क करता था, तो इसीलिए हमने बात की है एक शॉप पे उन अंकल से। तो उन अंकल ने बोला ठीक है, ये सब दिक्कत है तो मैं घर पे भेज दूँगा भैया को, वो ठीक करके चले जाएंगे। आपको शॉप पे आने की ज़रूरत नहीं है, उनकी ये फैसिलिटी है। तो हमने बोला ठीक है अंकल, आप भेज दीजिएगा। तो फिर वो आए थे और उन्होंने क्या क्या किया वो अब चलो आप आगे देखो। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर दो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और ऐसी ही मज़ेदार वीडियो के लिए चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बिल्कुल कर देना गाइस, क्योंकि आपका सपोर्ट ज़रूरी है। तो चलो गाइस, चलते हैं। तो गाइस, यहाँ पे भैया आ चुके थे और उन्होंने अपने सारे इक्विपमेंट्स निकाल दिए थे। तो अभी वो लैपटॉप का जो बैक पैनल होता है उसको ओपन कर रहे थे। तो अभी भैया ने लैपटॉप को ओपन कर दिया है, उसका कीबोर्ड को निकाल दिया है और अभी वो सारे स्क्रू खोल रहे हैं। तो फाइनली अभी हमारा लैपटॉप खुल चुका है और अभी भैया बता रहे थे कि ये कीबोर्ड की चिप है, ये फ़ैन की चिप है, ये सब कुछ भैया बता रहे थे। तो हम समझ रहे थे इस चीज़ को। और गाइस, जो हमारे लैपटॉप में वो है 1 टेराबाइट की हार्ड डिस्क, और जो अभी हम लगवा रहे हैं वो है SSD जो कि है 256 GB की। तो अभी भैया ने हार्ड डिस्क की जगह SSD फिक्स कर दी है और जो बाकी का स्पेस होता है वहाँ पे भैया अभी हार्ड डिस्क को अप्लाई कर रहे हैं। गाइस, अभी मेरा लैपटॉप सही हो रहा था तो मैंने सोचा कि चलो लैपटॉप सही होने की खुशी में पापा ने हमें आज बर्गर की पार्टी दी है, जो कि हमने मैकडोनल्ड से मंगाया बर्गर। ये देखो, ये खाने के लिए मम्मी बहन, ये बर्गर ही बर्गर निकल रहे हैं। यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक है, तो जल्दी इसको खाते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। तो गाइज़, अभी मैं अपनी पढ़ाई कर रहा था क्योंकि मेरा मैथ्स का पेपर है। और तो मम्मी और पापा वॉक के लिए गए थे, तो वो अभी हमारे लिए लेके आए हैं आइसक्रीम स्वीट डिश में। कभी कभार ले आते हैं जब वो वॉक पे जाते हैं, और ज़्यादा आइसक्रीम भी नहीं खानी चाहिए, कभी कभार आप खा सकते हैं। तो अभी मैं फ़िलहाल पढ़ाई कर रहा था तो अभी आइसक्रीम खाते हैं, फिर आपसे आगे चल के मिलते हैं अगर कुछ होता है तो। टिल देन, बाय। तो फाइनली गाइस, अभी मैंने आइसक्रीम खा ली है और मेरी पढ़ाई चल रही है। तो चलो अभी चलते हैं और सीधा आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो अभी के लिए इतना ही था। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो करना लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय, लव यू गाइस, पीस आउट।